हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू मिनी व्लॉग। तो आज मैं बना रहा हूँ एंगल। पिंक कलर के एंगल है। यहाँ पे पैकिंग चल रही है और सीएनसी मशीन बंद हो गई है, इसलिए चालू नहीं हो रही है, इसलिए बंद है। अभी ये भी गुलाबी है, देख सकते हो आप। ये सीएनसी मशीन स्मार्ट कंपनी की ये बंद हो गई है, इसलिए। और ये भी देख सकते हो गुलाबी एंगल डिजाइन वाले। ये सादे सिंपल है। तो कैसे आज का व्लॉग यहीं पूरा होता है। टाटा बाय बाय।